हाँ बेटा उड़ा दो साले को, आज हेलीकॉप्टर बना दो। 30 में चला रहे हैं यार। तो हमको उतार दो, हम ऑटो से चले जाएंगे। तुम हम खुद ही उतर जाते हैं, लीजिए। अरे अरे अरे, गाड़ी क्यों रोक रहा है? बदतमीजी कर रहा है बाप के सामने। ई साले ई रिक्शा वाले जब से तब से जाम लगने लगा है। प्यारी की राह में रोड आगे है ना, आगे देख के चलो। प्यारी की राह में